हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक। आपने जैसे देख लिया होगा थंबनेल में कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाते हो एग्जामिनेशन हॉल में तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, उसके बारे में यहाँ पे मैं डिटेल में यहाँ पे चर्चा करूँगा। उससे पहले मैं थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूँ कि कट ऑफ के बारे में। देखिए, कट ऑफ के बारे में काफ़ी मैंने डिटेल में डिस्कस की थी और मैंने कहा था कि जिनके भी 40+ मार्क हैं जनरल कैटेगरी में वो प्लीज़ टाइपिंग टेस्ट की तैयारी उसी टाइम से कर दीजिएगा। और जिन्होंने इस चीज़ को माना था तो वो इस टाइम में एक अच्छी पोजीशन में होंगे, और जिन्होंने रिजल्ट के बाद टाइपिंग टेस्ट खासकर फ्रेशर ने स्टार्ट की होगी तो उनके लिए काफ़ी कठिन होगा। और जिनकी टाइपिंग टेस्ट इसी मंथ में है 14 जुलाई में, ठीक है, तो उनके लिए काफ़ी परेशानी होने वाली है टाइपिंग टेस्ट में। तो ठीक है, ये थी थोड़ी सी बात थी कट ऑफ से लेके, और कट ऑफ भी मेरी जो मैंने यहाँ पे डिस्कस की थी वो काफ़ी हद तक यहाँ पे ठीक है। ठीक है, चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है हमीरपुर कमीशन, ठीक है, वहाँ पे आपको जाना है, वहाँ पे आपका सभी का टाइपिंग टेस्ट वहाँ पे होगा। सबसे पहले आप जाओगे कहाँ पे, एग्जामिनेशन हॉल में, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, एग्जामिनेशन हॉल में आपके बैचेस बनते हैं, 20 to 30 स्टूडेंट्स का वहाँ पे बैच बनता है। बैच वाइज वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के लिए जाते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले जब आप बैठे होते हैं तो वहाँ पे 3 टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं। तो एक तो होते हैं आपके फ्रेशर्स, ठीक है, दूसरे होते हैं जिन्होंने 2-3 बार टाइपिंग टेस्ट दिया होता है, और तीसरे होते हैं आपके वेटरन्स जिनको हम कहते हैं गुरु, कि जिन्होंने काफ़ी टाइम से वो टाइपिंग टेस्ट देते आ रहे हैं। तो आपको जो तीसरे प्रकार के जो स्टूडेंट्स हैं उनसे क्यों बचना है, क्योंकि वहाँ पे जब आप साथ में बैठे होंगे तो वो अपनी स्ट्रेटजी शेयर करेंगे, आप फ्रेशर के साथ खासकर। तो वो कहेंगे कि मैंने इस तरह से टाइपिंग टेस्ट करता हूँ, मैं 5 मिनट में, पहले 5 मिनट में इस तरह से करता हूँ, अगले 5 मिनट में मैं ऐसे इस तरह से करता हूँ। तो इससे क्या होता है, जो फ्रेशर होता है ना, तो पहले ही वो नर्वस होता है, ठीक है। एक तो वो उनकी बातें सुनकर वो अपनी खुद की स्ट्रेटजी भूल कर सोचता है कि हाँ इन्होंने सही करा होगा, तो वो उनकी बातों में आ जाते हैं, तो अपनी स्ट्रेटजी को भूल जाएंगे और उनको अपनाएंगे। उससे क्या होगा कि वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट में ब्लंडर हो जाएगा। तो इनसे आपको बचना है। मैं ही नहीं कह रहा हूँ कि वो गलत हैं, देखिए उनकी स्ट्रेटजी है वो अपनी स्ट्रेटजी अपनाइएगा, उनके साथ जैसी उनकी स्ट्रेटजी है वो अपने हिसाब से उस चीज़ को अप्लीकेबल वो कर सकते हैं। पर इससे क्या होता है कि जो फ्रेशर होते हैं उन पर काफ़ी असर पड़ता है। तो आपको क्या करना है, कीबोर्ड आपने साथ में ले जाना है और उसके साथ आपको रिदम बनाए रखना है। हो सके तो आपने हेडफोन से वहाँ पे गाने गुने सुने, अपना वहाँ पे चिल रहें, रिलैक्स रहें, ठीक है, और साइड में बैठे रहें, और अपनी जो टर्न है उसको भी आप सुनते रहें कि आप कौन से ग्रुप में आने वाले हैं। तो ये खासकर आपको एग्जामिनेशन हॉल में आपको काफ़ी ध्यान रखना होता है, खासकर फ्रेशर के लिए। बाकी जिन्होंने दे रखा है उनके लिए तो पता है किस तरह से चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट आपको क्या करना है, नेक्स्ट आपके नेल्स, ठीक है, नेल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। किस लिए, नेल्स आपको काट के जाने हैं। इससे क्या होता है कि आपका अगर नेल्स बड़े हैं तो आपकी जो ना वहाँ से कीज है ना, आपके जो फिंगर है वो फिसल जाएगी। तो खासकर लड़के लड़कियाँ दोनों ही जिन्होंने नेल्स रख रखे हैं वो काट के जाइएगा। तो इससे जब आपकी स्किन टच होती है तो उससे काफ़ी स्पीड जनरेट होती है, या आप खुद देख लेना। तो ये चीज़ आपको करके जानी है, नेल्स आपके कटे हुए होने चाहिए। इसके बाद क्लोथिंग, ठीक है, जो आपकी क्लोथिंग है खासकर सभी की बोल रहा हूँ, लड़के लड़कियों की सभी की फ्री स्टाइल होनी चाहिए आपकी। मतलब आपका एक रिलैक्स आप सिचुएशन में होनी चाहिए, ट्राउज़र टी शर्ट्स में होने चाहिए, ठीक है। हैंड्स में आपकी वॉचेस नहीं होने चाहिए, बिल्कुल आपने अपने आप को फ्री स्टाइल में रखना है। फिंगर्स में अगर आपकी रिंग्स है तो उनको भी खोल के जाइएगा, बिल्कुल अपने आप को रिलैक्स अपने रखना है। तो ये तीसरी बात आपको ध्यान में रखनी है क्लोथिंग से रिलेटेड। और शूज़ तो आपको पहले ही खोल के जाने पड़ते हैं लैब के बाहर, ठीक है, कुछ भी नहीं ले जाना होता है। आप साथ में अगर आपने कोई पेन पेंसिल ले जानी है तो उसको आप ले जा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट अब जाओगे आप लैब में, ठीक है। तो लैब में आपको सीट मिलेगी, उसके बाद आपको अपना जो कीबोर्ड अगर आप ले गए होंगे तो उसको आपको चेक करने दिया जाएगा, वहाँ से आप उसको चेक कर सकते हैं। स्क्रीन में आपका नेम होगा वो आपको डालना है, रोल नंबर आपको वहाँ पे डालना है, तो वहाँ से आप अपना कीबोर्ड को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या होगा, पेपर आपको मिल जाता है पहले ही, जो आपको जो लिखना है पेपर, ठीक है, टाइपिंग टेस्ट वाला जो पेपर होता है वो आपको मिल जाता है पहले ही। तो वो आप उसको पढ़ सकते हैं 1-2 मिनट्स। कुछ टिपिकल वर्ड हैं तो उनको आप हाईलाइट कर सकते हैं, नंबरिंग लाइन की नंबरिंग कर सकते हो, ठीक है, ताकि आप भूलें नहीं, ठीक है। इन सब बातों का आपने ध्यान में रखना है, ये चीज़ आप सब कुछ कर सकते हो।
वहाँ पे स्टैंड लगा होगा, पेपर को आप वहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है, ये भी आप कर सकते हो। अगर आपने नीचे रखना होगा तो नीचे भी रख सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद स्क्रीन में आपका टाइपिंग टेस्ट जब स्टार्ट के लिए बोलते हैं तो क्या करते हैं कि सभी फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं। स्टार्ट तभी होता है जब आप की प्रेस करोगे, अगर की प्रेस नहीं किए तब तक स्टार्ट नहीं होगा। तो आपने टाइम लेके स्टार्ट करना है आपको, ठीक है, 10 से 20 सेकंड थोड़ा सा टाइम लें, ठीक है, हड़बड़ाहट में आपको चीज़ें नहीं करनी है, टाइम लें थोड़ा सा, 5 से 10 सेकंड आपने लेना है, फिर आप स्टार्ट करिएगा। और वहाँ पे टाइम सामने चला होता है तो बस आपने बिल्कुल अच्छे ढंग से उसको फिनिश भी करना है। इसके बाद आपको जो ये ऑप्शनल जो पेपर होता है, ठीक है, जो पेपर होता है वो आपको एक मिलता है, और इसके साथ में जो आपने लिखा होता है वो भी आपको मिलता है। तो एक आपकी कॉपी आपको दी जाएगी, एक आपकी कमीशन के पास रहेगी। उससे आप ऑप्शनल से आप अपना चेक कर सकते हो कि आपकी कितनी गलतियाँ, किस तरह से गलतियाँ कितनी हैं, क्या आपकी स्पीड बनी है, सब आपको वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो गाइज़ ये पूरा था डिटेल की एग्जामिनेशन हॉल में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। और जिनकी टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होने वाली है, आई थिंक 14 से स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। तो गाइज़ सभी को बेस्ट ऑफ लक, ठीक है, और अच्छे ढंग से टाइपिंग टेस्ट करनी है, नर्वस नहीं होना है, ठीक है। खासकर फ्रेशर्स के लिए काफ़ी दिक्कत आती है, तो वहाँ पे नर्वस हो जाते हैं, तो वो आपको नहीं होना है, बिल्कुल अच्छे ढंग से आपको टाइपिंग टेस्ट देनी है। तो ये था पूरा एक डिस्कशंस रिलेटेड टू टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड था ये, एग्जामिनेशन हॉल में किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो गाइस आई होप आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।